अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सब दोस्त कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? सेहत से ठीक होगी। ये मेरे पास यारिस गाड़ी है। ये यारिस 2021 मॉडल है। 1.5 है, ऑटोमेटिक। और इस गाड़ी की जो है ना, ये गाड़ी आपके सामने, इसका मीटर रोशन हुआ, गाड़ी स्टार्ट है। ये गाड़ी खड़े खड़े मिसिंग करती है। ठीक है, मिसिंग कर रही है और हम स्कैनर के साथ इसको डिग्नोस करेंगे। सबसे पहले इसका कोड भी चेक करेंगे, कोड के रिलेटेड फिर स्कैनर के डेटा लिस्ट से चेक करेंगे कि किस चीज़ का मसला है। और ये हमने स्कैनर लगाया हुआ है, DTC एनालाइज ये लगाया हुआ है। तो ये अभी चेक करते हैं कोड कौन सा आ रहा है। ये कोड आ रहा है P0302 सिलेंडर 3 मिसफायर डिटेक्ट। हाँ, इसके अंदर या तो आपका पेट्रोल का मसला हो सकता है, या प्लग का मसला होता है, या उसका अंदर ये कोयल के अंदर मसला हो सकता है, या इंजेक्टर के अंदर मसला हो सकता है। ये हम चेक करेंगे। ये डेटा लिस्ट हमने खोला हुआ है। जब कोड आया है इसका डेटा लिस्ट खोला हुआ है। उसके अंदर ये जो गाड़ी के RPM थे वो 2000 से अबव थे और स्पीड 50 की थी, ये बता रहा है। ठीक है, तो 2000 RPM थे और स्पीड जो है ना 50 की थी। ठीक है, और उसके बाद ये सारे डिटेल जो है ना मैं आपके साथ, जब कोड आया है उस वक्त का जो डेटा लिस्ट मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। तो ये आप चेक कर रहे हैं, इधर 1 नंबर सिलेंडर 0 है और 2 नंबर सिलेंडर 1 है लिखा हुआ आ गया है। मतलब इस सिलेंडर के अंदर मिस फायर हो रहा है। और जो दूसरे है वो एक मिक्स फायर जो है ना काउंट हुआ है नीचे। ठीक है, 3 सिलेंडर के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, 0 है। लेकिन एक सिलेंडर के अंदर 2 नंबर सिलेंडर जो है ना वो 0 है। ठीक है, उसके बाद ये DTC आप चेक कर सकते हैं, वो कह रहा है कि एक DTC आया हुआ डेटा लिस्ट के अंदर। फिर हम एक्टिव टेस्ट के अंदर जाएंगे कि उधर से 1 बाई 1 जो इंजेक्टर है उसको कट ऑफ करेंगे कि क्या इंजेक्टर के अंदर कोई थोड़ा सा फ़र्क पड़ता है, मिसिंग के अंदर फ़र्क पड़ता है। जब हम एक्टिव करवाते हैं इंजेक्टर को 1 बाई 1 एक्टिव करवाते हैं, तो जो 1 और 3 4 जो है वो ठीक काम करते हैं। जो 2 है ना उसके अंदर जो है ना गाड़ी स्टिल ही रहती है, कोई ज़्यादा मिसिंग नहीं करती। तो मतलब उसके अंदर कोई 2 जो है मिसफायर का कोड दे रही है ना, उसके अंदर कोई मसला है, या तो इंजेक्टर के अंदर मसला है। ये सामने आपकी गाड़ी बंद की हुई है, स्विच ऑन है। तो इसकी सबसे पहले वायरिंग कनेक्टर की 2 नंबर सिलेंडर जो है उसकी कोयल की वायरिंग चेक करेंगे। ये 1 और 4 जो है, 1 और 4 जो है इसके अंदर 12 वोल्ट IG के करंट आना चाहिए। ठीक है, और ये आप चेक कर सकते हैं, ये IG का करंट आ रहा है। ठीक है, 1 के अंदर करंट होगा और 4 के अंदर जो है ना अर्थ होगा, बॉडी ग्राउंड होगा। ये आप चेक कर सकते हैं, मल्टीमीटर के अंदर ये आ रहा है। और 1 और 3 जो है, ये जो है ना ये कंप्यूटर के अंदर से 5 वोल्ट आते हैं। ये भी आप चेक चेक कर सकते हैं। 2 नंबर जो है ना खाली है, इसके अंदर खाली आती है, फीडबैक वाली नहीं है। तो ये 6 वोल्ट जो है ना वो आ रहे हैं। मतलब इसकी वायरिंग डायग्राम जो है उस वो जो है ना वो ओके है। ठीक है, लेकिन क्या दूसरा जो ग्रिप है दूसरी कोयल का, उसके अंदर भी हम लगा के चेक करेंगे। ये अभी स्विच ऑफ किया है तो ये वोल्ट चले गए हैं। 6 वोल्ट जो है ना ये भी चले जाते हैं स्विच IG ऑफ करने से और IG ऑन करने से, दोनों के अंदर वोल्ट आ जाते हैं। और ये हमारे पास कोयल फॉल्टी थी। ये कोयल मैं चेक कर रहा हूँ जो फॉल्टी है, ये आप चेक कर सकते हैं, ये डेड है। एक और जो है 4 नंबर पिन के ऊपर लगाता हूँ तो मल्टीमीटर कोई रेजिस्टेंस नहीं बताता। ये आप चेक कर सकते हैं, 0 रेजिस्टेंस बताता है, 0। तो अब भी ये फॉल्टी कोयल है। मतलब इस कोयल के अंदर जो ट्रांजिस्टर लगा होता है वो ट्रांजिस्टर फारग हो गया। ये ओके कोयल है। ये ओके कोयल की हम रेजिस्टेंस ले रहे हैं तो ये 910.9 आ रही है। ये मतलब इसकी कोयल ओके है। ठीक है, तो ये इसकी कोयल का मसला था, कोयल हमने चेंज की है तो इंशाल्लाह मसला सॉल्व हो गया। और ये प्लग जो है इसके अंदर पेट्रोल की बू आ रही थी, मतलब वो कोयल काम ही नहीं कर रही है। ओके, अल्लाह हाफिज़।